नवीन कायद्याला शीख समाजाचा विरोध जिल्हाधिकारी कार्यालयासमोर निदर्शने केली जोरदार घोषणाबाजी राज्य शासनाच्या वतीने पाच फेब्रुवारी रोजी मंत्रिमंडळाच्या बैठकीत अधिनियम दोन हजार चोवीस हा गुरुद्वारा बोर्डा संदर्भातील शासनाचा नवीन कायदा करण्यात आला आहे तो कायदा तात्काळ रद्द करावा एकोणीसशे छप्पन मध्ये पारित करण्यात आलेला जुना कायदा कायम ठेवण्यात यावा या मागणीसाठी शुक्रवारी सकाळी शीख समुदायाच्या वतीने जिल्हाधिकारी कार्यालयासमोर निदर्शने निवेदन घेऊन शेख बांधवांच्या वतीने संत बाबा कुलविंदर सिंगजी संत बाबा सिंग यांच्या उपस्थितीत जिल्हाधिकाऱ्यांना निवेदन देण्यात आले केंद्र शासनाने एकोणीसशे छप्पन मध्ये तयार केलेला कायदा कायम ठेवण्याची मागणी शेख बांधवांनी केली आहे पाच फेब्रुवारी रोजी राज्य मंत्रिमंडळाच्या बैठकीमध्ये अधिनियम दोन हजार चोवीस हा कायदा तयार करण्यात आला आहे नवा कायदा तात्काळ रद्द करण्यात यावा व गुरुद्वारा बोर्डातील नियम पूर्वीसारखे ठेवण्यात यावे या मागणीच्या अनुषंगाने शुक्रवारी सकाळी अकरा वाजता शीख बांधवांच्या वतीने जिल्हाधिकारी कार्यालयासमोर जोरदार निदर्शने करण्यात आली कृपा आ ਹੋਣ ਜੋ ਨਿਵੇਦਨ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਸਾਰਾ 1956 ਦੇ ਜੋ ਪ੍ਰੋਸੀਜਰ ਸੀ ਹੁਣ ਕਲੈਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਅੰਡਰ ਕਰਕੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਣੇ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਉਪ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਤੋਂ ਨੰਨ ਭੇਜ ਦਿੰਨੇ ਆ ਇਸ ਲਈ ਸਾਰੀਆਂ ਗੁਰੂਕੀਆਂ ਸੰਗਠਾਾਂ ਦਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਤੇਜ ਨਾ ਧਨਵਾਦ ਆਪ ਜੀ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਸਾਰਣ ਕੱਢਿਆ ਇਹ ਗੁਰੂ ਮਾਰੇ ਸੱਚੇ ਪਾਛਾ ਫਤੇ ਭਖਣ ਦੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤ आज गुरु साहब की कृपा से पूरी हजूरी सात संगत और जितने भी नज़दीक दूर के शहर से छोटे पिंडों से सात संगत आई है गुरु कालगीधर सच्चे पातशाह जी के चरणों से इनका जो प्यार है वो प्यार उन्हें इस स्थान पे खींच के लाया है जो सरकार ने 1956 का एक्ट रद्द करके जो पुराना लगातार कई दिनों से चला आ रहा था वो रद्द करके जो नया कानून सरकार के तरफ से लागू किया गया लागू नहीं बोल सकते थोपा गया है तो गुरु की संगत गुरु का खालसा हमेशा आज़ाद है आज़ाद ही तो कभी भी ज़बरदस्ती से लागू किए हुए जो नियम है वो ना ही कभी गुरु के सिंह ने बर्दाश्त किया है और आगे भी नहीं करेगा साथ संगत विशेष करके नौजवानों से बेनती है कि हम जितना एकता में रहेंगे उतने आगे कारज मोर्चे फतेह होंगे। जितने एक दूसरे के लाता जितने एक दूसरे के लाता जितना एक दूसरे का विरोध करेंगे उतना टूटेंगे एकता से बड़े से बड़े जंग हमारे बुजुर्गों ने जीते हैं आगे भी जीतेंगे इसीलिए बेनती है तखत साहब से अरदास बेनती करके आए ऐसी शांति से आगे भी हमने जाना है गुरु महाराज कृपा आज तक गुरु पंथ पे करते आए हैं आगे भी गुरु साहब ने कृपा करनी है सात श्री हजूरी हजूरी संगत के तरफ से महाराष्ट्र सरकार को ये विशेष करके बेनती तो नहीं कर सकते ये हुक्म है क्यों क्योंकि गुरु की संगत की भावना के साथ खेलने का अधिकार किसी को भी नहीं है इसीलिए आज सारी संगत एकत्र हुई है गुरु महाराज कृपा करें आगे हमें इसे तरह एकता बख्शे इतनी दास की बेनती प्रवान करनी वाहेगुरु जी का खालसा हम ये बेनती करते करना चाहते हैं कि खास करके ये जो आंदोलन जो चल रहा है तखत सचखंड श्री हजूर साहेब जो हमारा पांच तख्तों में से एक तख्त है उन्नीस के अनुसार उस समय पे केंद्र सरकार का जो उन्होंने एक्ट पास किया था वो एक्ट के मुताबिक गुरुद्वारे का प्रबंध चलता था और अभी मौजूदा जो सरकार है राज्य सरकार उन्होंने वो केंद्र सरकार का जो पुराना जो एक्ट है उसे रद्द करके उन्होंने नमा एक्ट जो है वो पास करने के लिए जा रहे और ये एक्ट का सिख क्यों विरोध कर रहे क्योंकि इस एक्ट के तहत सबसे ज़्यादा प्राथमिकता जो है वो सरकार को दी गई है सरकार के जो नुमाइंदे होंगे वो इधर के मेंबर बनेंगे और हम इस चीज़ का निषेध करते हैं के गुरु घर का प्रबंध जो है वो सिखों के हाथ में रहना चाहिए सिखों के हाथ में जो सिख जो है यहाँ से चुन के आएंगे उनके हाथ में गुरु घर का प्रबंध रहना चाहिए ना ही के सरकारी कोई व्यक्ति जो है यहाँ पे उसे थोपा जाए इस करके हमारा ये जो विरोध मोर्चा तखत सचखंड श्री हजूर साहब से अरदास बेनती करके और आप याद रखो कि अभी थोड़े दिन पहले राम मंदिर का भव्य उद्घाटन हुआ था उस समय पे केंद्र सरकार ने एक रेजुलेशन पास किया था उन्होंने कहा था कि इस मंदिर के ट्रस्ट के ऊपर सरकार का कोई अधिकार नहीं रहेगा और हम अल्पसंख्यक है सिख और हमारी यही मांग है कि भाई ऐसे ही उस तर्ज पे हमारा भी जो गुरु घर है और ये सिख जो है अल्पसंख्यक में आते हैं इसके वजह से हमारा जो गुरु घर है इसके ऊपर भी सरकार का कोई ज़्यादा दखल अंदाजी हस्तक्षेप ना, ना हो पंथ की सेवा जो है वो पंथ के पास रहे सिखों का प्रबंध सिखों के पास रहे ये हम विरोध दर्ज करने के लिए अरदास बेनती करके आए हमारे साथ बाबा बलविंदर सिंह साहिब जी और सिंह साहबान हमने जाकर के कलेक्टर साहब को निवेदन दिया और कलेक्टर साहब ने हमें आश्वासन दिया कि हम तुरंत जल्द से जल्द ये जो है वहाँ पे आगे सीएम साहब को भेज करके इसको रोकने का जतन करेंगे और हम सारों से बेनती करेंगे कि आप अरदास बेनती करो जितनी भी जो सिख संगत है अपने अपने तर्ज पे बहुत शांतिपूर्वक तरीके से ये जो सरकार की जो दखल अंदाजी जो ताना शाह का उन्होंने हमें हमारे ऊपर जो एक्ट लागू कर रहे हैं उसका बहुत शांतिपूर्वक ढंग से विरोध करें ता करके हम ऐसे काले कानून से बच सकेंगे वाहेगुरु जी का खालसा वाहे जी की फतेह